बाकायदगी से नहाना हफजानी सेहत का एक आम रिवाज है जो कि सदियों से चला रहा है हमारे जिल की गंदगी पसीना और देकर को दूर करने के लिए अपने जिसम को पानी और साबुन से धोना शामिल है आपने अक्सर नोट किया होगा कि बारिश में या बारिश के बाद कोई भी चीज जो ओपनली होती है वो पानी के धुलने के बाद साफ और शफाफ नजर आती है बड़े बड़े दर जो गर्दों बार से अटे होते हैं वो साफ और खुशगुवार महसूस होते हैं इसके साथ साथ बड़ी बड़ी बिल्डिंग या टावर या उनके ऊपर बने हुए शीशे की विंडोज बहुत ज्यादा पहले की नस्बता साफ नजर आती है हती के जानवर भी जब बारिश से बिगने के बाद अपने आप को झाड़ते हैं तो दिखने में साफ सुथरे नजर आते हैं सेम इसी तरह हम इंसानों में भी फीलिंग्स का एक आंसर मौजूद है और ये एक नेक्स्ट लेवल पे होता है नहाने के बाद गुसल करने के बाद बिल्कुल एक नए सिरे से बहुत तरोताजा और फ्रेश लगते हैं मैं हूं मुर्तदा साइंस और फूल की दुनिया में खुश आमदीद आज का हमारा टॉपिक गुसल की अहमियत आइए अब हम इस्लामी तालीमत की रोशनी में गुसल की अहमियत को समझते हैं जैसे कि अहदीस में नबी करम सल्हुस वसम ने दर्जनों जगह पर इसके बारे में हमें ताक़द फरमाई है जैसे कि सही बुखारी हदीस नंबर टू फोर एट में नबी करम सलील्ह वसम ने क्या फरमाया आपके सामने पेश करते हैं कि नबी करम सल्ला वसलम जब गुसल फरमाते तो आप अपने दोनों हाथ धोते फिर उसी तरह वजू करते जैसा कि नमाज के लिए करते फिर पानी में अपनी उंगलियाँ दाखिल फरमाते और इनसे बालों की जड़ों का खलाल करते फिर अपने हाथों से तीन चुल्लू सर पर पानी डालते फिर तमाम बदन पर पानी बहा लेते एक और हदीस हदीस नंबर में के हवाले से हमें ताकीद की गई है कैसे कि नबी करीम सलम के लिए पानी नहाने के लिए रखा गया तो पहले आप सल्हलम ने दाएँ हाथ से बाएं हाथ पर पानी गिराया इसी तरह अपने दोनों हाथों को धोया फिर अपनी शर्मगा को धोया फिर अपने हाथ को जमीन पर रगड़ इसे मट्टी से मला धोया और फिर पुली की और नाक में पानी डाला फिर अपने चेहरे मुबारक को धोया और अपने सर पर पानी भाया फिर एक तरफ रोकर दोनों पाव धोए फिर आपको रुमाल दिया गया कि आप अपना बदल मुबारक साफ कर लेकिन आप सल्ला ने इससे पानी को खुशक नहीं किया एक और हदीस सही बुखारिसंबर टू फाइव सेवन मेंजरत महमून रजी ने फरमाया एक दिन मैंने नबी करीम सलम के लिए गुसल का पानी रखा तो आपने अपने हाथ दो मरतबा या तीन मरतबा धोए फिर पानी अपने बाएं हाथ में लेकर अपनी शर्मगाह को धोया फिर जमीन पर हाथ रगड़ा इसके बाद कुली की और नाक में पानी डाला और अपने चेहरे और हाथों को धोया फिर अपने सारे बदन पर पानी बहा लिया और अपने जगह से हटकर दोनों पाओ धोए देखा जाए तो इस हदीस पाक को समझने के लिए बहुत सारे पहलू हैं जिनमें से एक पहलू हम आपके साथ शेयर करते हैं फूल जैसे कि नबी पाक सल्लल्लाहु सल्हुस वसम ने नहाने के ऊपर और साफ़ सुथराई के ऊपर इतना ज़्यादा ज़ोर दिया है तो हमें इस चीज़ का अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि यह हमारे लिए कितना ज़्यादा है और इमाम बुखारी ने भी स्पेशली तहारत के ऊपर गसल के ऊपर अलग से एक बाप बांधा है और उसमें दर्जनों से ज़्यादा अहादि को जमा किया हुआ है हालांकि पहले ज़मानों में इतनी ज़्यादा फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं थी जैसे कि सौंफ साबुन बॉडी सोप जो कि आजकल लिक्विड फॉर्म में होता है शैम्पू हती के तेल भी हती के तेल भी आसानी से दस्तियाब नहीं होता था कि उसे अपने इस्तेमाल में लाया जा सके और लोग मिट्टी को ही ज़्यादातर साबुन के तौर पर इस्तेमाल करते थे और अपने जिसम के ऊपर गर्दो गुबार और निजात जैसी चीज़ों को साफ करने के लिए मट्टी का इस्तेमाल करते थे इन सब चीज़ों की तस्दीक आजकल की हमारी न्यू जनरेशन भी करती है और साइंसी लिहाज से भी ये दुरुस्त है एज ए मुस्लिम वी बिलीव के हमारे लिए कितना ज्यादा अहमियत रखता है जनाबत के लिहाज से इसके बारे में भी हम इन शाह इन फ्यूचर एक वीडियो बनाएंगे आपके लिए ताकि इसमें हमें मजीद समझने के लिए आसानी हो देखा जाए तो अहदीस की कुत्त सफाई सुथराई के लिहाज से गुस्ल के लिहाज से तार के लिहाज से भरी पड़ी है भरी पड़ी है और इन सारी अहादीस को नबी पाकम ने एक जुमले में समो दिया कौन सा जुमला कि सफाई नाना है सफाई ना है मतलब इससे हमें इसकी अहमियत का और भी अंदाजा हो जाता है कि हमारे ईमान का हिस्सा भी एक तरह से सफाई है अगर आप अपनी सफाई रखते हैं अपने आप को अच्छे तरीके से रखते हैं मतलब कि आप अपने ईमान की आयस्त आयिस्त सीढ़ियां तय कर रहे हैं उसकी तरफ जा रहे हैं तो लिहाजा हमें अपनी सफाई सुथराई के ऊपर बहुत ज्यादा गौर करना आइए अब हम साइंसी लिहाज से गुसल की अहमियत को समझते हैं दूसरी तरफ हम एक आम गुसल भी होता है जो कि हमारे माश्यों में जैसे कि नहाना शावर लेना या पंजाबी में बोलते हैं कि तारी लगाना साइंसी तौर पर गुसल करने के बेशुमार फवाद हासिल होते हैं ये जल्द को साफ व शफाफ रखते हैं गुसल करने से गंदगी पसीनों और बैक्टीरिया से महफूज रहा जा सकता है इन्फेक्शन के खतरे को कम किया जा सकता है अफजान सेहत को फ़रू दिया जा सकता है गुसल अगर गर्म शावर से करें तो पट्टों को आराम मिलता है तनाव में कमी आती है और जड़ों को सुकून भी मिलता है गर्म शावर से निकलने वाली भाप नाक के हिस्सों को साफ करने नजला या एलर्जी जैसी बीमारी से निजात दिलाने में मदद कर सकते हैं मजीद नहाने से खून की गर्दिश में तेजी आती है जिसकी वजह से जिसम के मुख्तु हिस्सों में ऑक्सीजन की सप्लाई और बढ़ जाती है जिससे मजमू तौर पर सेहत बेहतर होती है और तखलीकी सलाहितों को मतहरक में भी ला सकते हैं जिससे ना सिर्फ जिसम की सफाई की रस्म बन सकते हैं बल्कि और जज्बाती जवान होने का एक आला भी बन सकते हैं के से ना नहाने से बहुत सारे नुकसान का सामना करना पड़ सकता है सबसे पहले पे हमारे जल्द पर पसीना गर्दो गोबार तेल और मुर्दा पुलियत को जमा करने का एक तरफ से मौका मिल जाता है जिससे जिस्म के छेद बंद हो जाते हैं और जिल की बीमारियां जैसे कि एक्नियोडमाटाइट का बायस बनते हैं जिल पर प्रवान चढ़ने वाले बैक्टीरिया और फंगस जिसम की नाखुशगवार बदबू का सब बन सकते हैं जिसके नतीजे में जल्द में इंफेक्शन भी हो सकते हैं ना नहाने से हफजान के नशुना में साबित हो सकती है इसके अलावा जल्द की सफाई ना करने से एक्जमा या चंबल जैसी बीमारियों का बायस भी बन सकते हैं इसके साथ साथ बैक्टीरिया का जमा होना मुमकिन तौर पर किसी संगीन इन्फेक्शन का बायस बन सकते हैं खास तौर पर अगर हमारे जिसम पर कोई भी कट या जख्म बाकायदगी के साथ ना नहाने से दिमागी सेहत के ऊपर भी एक बुरा असर पड़ सकता है क्योंकि हफजानी सेहत का खुद एतमादी और सामाजिक कबूलियत के साथ एक गहरा ताल्लुक है जी सफाई को नजरअंदाज करना समाजी तनहाई या डिप्रेशन का बायस भी बन सकता है मजमू तौर पर अच्छी सेहत और जहनी सेहत को बरकरार रखने के लिए इन्फेक्शन से बचने के लिए और तंदुरुस्ती को मजीद फरोग देने के लिए नहाना और बाकायदगी से नहाना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो इस वीडियो से मालूम पड़ता है कि डेली बेस पर नहाना धोना और साफ़ सुथराई कितना ज़्यादा हमारे लिए अहमियत रखता है एक छोटी सी गुजारिश के साथ इस वीडियो को क्लोज करते हैं कि काइंडली इस इंफॉर्मेशन को इस वीडियो को एक सदका जारी समझ कर अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए स्पेशली अपने बच्चों के साथ शेयर कीजिए ताकि उनके दिमाग में बैठ जाए ये चीज़ कि ये चीज़ हमारे लिए कितनी ज़्यादा अहमियत रखती है ताकि वो एक अच्छे इंसान बनकर उभरें हमारे कमेंट सेक्शन के जरिए हमारे साथ जुड़े रहिए और हमारी इसी तरह रहनमई फरमाते रहिए और हमारी हौसला अफजाई करते रहिए अब तक के लिए अपना और अपने इस का ख्याल रखिए अल्लाह हाफिज